खोले बार चला चला करे नाज़ भला भला, खोले बार चला चला करे नाज़ भला भला, कारो दिल को लगाए तो। कल से इस्लामाबाद में बारिश हो रही है और आज पूरा दिन घर में बैठ के हम भी बोर हो गए हैं, तो इसलिए सोचा क्यों ना बाहर आउटिंग की जाए। जैसे ही बारिश रुकी अभी हम रात को इस्लामाबाद के सड़कों पे आ गए हैं। तो यहाँ पे मेलोडी में कुछ रिफ्रेशमेंट वगैरह की और यहाँ से फिर प्रोग्राम बना के क्यों न सुपर मार्केट जाएं। तो अभी हम वहाँ जा रहे हैं और बारिश को भी एंजॉय कर रहे हैं। ज़्यादा अरे झलो बिठो मज़ा आ रहा है सजाद भाई, बहुत ज़्यादा। बारिश में इस्लामाबाद अपना मज़ा है बिल्कुल। अब देखो आपको सर्दी लग रही थी, अब सर्दी लग रही है बिल्कुल, ख़त्म हो गई पूरी तरह से। हम सारे गीले हो चुके हैं। इस्लामाबाद की खूबसूरत और ठंडी रात गुजारी आज हमने। ये देख लें अभी रात के 1 बज रहा है और हम सुपर मार्केट इस्लामाबाद की सड़कों पे आवारागर्दी कर रहे हैं मामू के साथ। Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.
get up, nah I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. अभी हम सफ़र में अपने कज़न जेम के पास आए हैं, जहाँ पे चाय पी रहे हैं। चर्बी का नजर आ जाए। लो सर खेता कुछ है सब के नाम सही ता कुछ है यार पे सब हो गया सही दो और आबाद का खुश हो जाए। मेहरबानी सही ता जो मेहरबानी ता आयो साईं जिन के बठिया साईं पानी जी के दिलवारे की हां सर साईं ता इस मिलायो तो फरमान साहब के बठिया असा जो तमाम फूड जो इंचार्ज हां सर जो हाणे तमाम साईं लजीज साईं खाता क्या जाए खोले बार चला चला करे नाजा भला भला खोले बार चला चला करे नाजा भला भला कारो दिल को लगाए तो कारो दिल को लगाए तो अच्छो वगो तो पाए तनवाब तो लगे अच्छो वगो तो पाए तनवाब तो लगे खोले बार चला चला करे नाजा भला भला खोले बार चला चला करे नाजा भला भला कारो दिल को लगाए तो कारो दिल को लगाए तो अच्छो वगो तो पाए तनवाब तो लगे अच्छो वगो तो पाए तनवाब तो लगे